अगर आपको पेल्टियर मॉड्यूल का कॉम्बो सेट परचेस करना है तो इसका मैं बाय लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। इस वीडियो में मैंने जितना भी सामान यूज़ किया हो सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कर देना, और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। अगर आपको गैजेट से रिलेटेड कोई भी कुछ पूछना है तो मेरा इंस्टाग्राम ID डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ, वहाँ जाकर फॉलो ज़रूर करना, और मैसेज करके कोई भी सवाल पूछ सकते हो, मैं हर किसी का रिप्लाई ज़रूर दूंगा। और मेरे फेसबुक पेज को भी फॉलो ज़रूर करना। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, सी यू।